कितना एकदम लाल लोहा है और इसको जो है छेनी से मारा जा रहा है। और छेनी से मारने के बाद में ये फिर 2 पीस में कटिंग हो जाएगा, तो इसके बाद में फिर छेनी बनेगा। और छेनी बनाने के लिए जो है स्प्रिंग पट्टी का यूज़ करिए। तो अपने घरों में अगर कोई किचन है, कोई बाथरूम है या कुछ भी चीज़ में आप लोग चिपिंग करना हो, कोड़ना हो, तो उस जगह पर जो है स्प्रिंग पट्टी का छेनी जो है बहुत ही अच्छा यूज़ किया जाता है। वो स्प्रिंग पट्टी जो है मुड़ता नहीं है, बहुत ही अच्छा रहेगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।